जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में दबा लीजिए बेल आइकन का बटन, जिससे कि आने वाले वीडियो के बारे में आप सभी को पता चल सके सबसे पहले। तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं स्टेयरकेस वायरिंग के बारे में, यानी जो पेड़ियों की वायरिंग की जाती है। दो 2 वे स्विचों का उपयोग करके एक लैंप होता है, उसको 2 स्थानों से कंट्रोल करना होता है। तो मैं आज आपको बताऊंगा उसकी वायरिंग किस प्रकार से की जाती है। तो बहुत सारे कैंडिडेट्स ने ऐसे कमेंट किए थे कि सर आप वायरिंग के बारे में कुछ बताइए। तो मैंने एक वीडियो डाला है इससे पहले, वो आप देख लेना, जिसमें मैंने टनल वायरिंग के बारे में या सुरंग वायरिंग बोल सकते हैं आप, उसके बारे में समझाया अच्छी तरह से स्टेप बाय स्टेप। चलिए दोस्तों आप देखते हैं स्टेयरकेस वायरिंग के बारे में। अंत तक इस वीडियो को जरूर देखना, अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करना। हाँ तो दोस्तों ये है इसका डायग्राम, तो ध्यान से देखना, अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ये मेरी गारंटी है। तो दोस्तों ये जैसे मान लो हमने सीढ़ियाँ बनाई है, तो ये नीचे वाला बटन है। हमेशा बटन एक ऊपर होता है जहाँ पे सीढ़ियाँ खत्म होती है, एक सीढ़ी जहाँ से शुरू होती है वहाँ पे एक बटन लगा हुआ होता है। यानी जैसे मान लो हमने नीचे से स्टार्ट कर दिया तो ये लैंप ऑन हो जाएगा, ये वाला लैंप, और ऊपर से बटन दबाएंगे ऊपर या नीचे करने पर लैंप ऑफ होगा। तो ये किस स्थिति में होता है, इसकी वायरिंग किस प्रकार की जाती है दोस्तों, ये मैं आपको बताता हूँ, अच्छे से देख लेना। जैसे मान लो यहाँ से सप्लाई आ रही है, यहाँ से क्या आ रही है सप्लाई, SUPPLY, फेज और न्यूट्रल। तो ये जो पिंक वाला वायर है ये किसका है, तो हमने ये बनाया है फेज का। ये ब्लू वाला किसका है, न्यूट्रल का। तो समझे आगे होगा आप सभी को। यानी आपको ये तो पता होगा 2 वे स्विच के अंदर हमेशा 3 टर्मिनल होते हैं, एक ऊपर एक बीच में एक नीचे, इसी प्रकार से होंगे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले जो फेज वाला होगा उसको नीचे वाले 2 वे स्विच के बीच वाले के साथ जोड़ना होगा। समझे आगे होगा आप सभी को। यानी एक टर्मिनल जो मेन सप्लाई का होगा, मेन सप्लाई का जो फेज होता है उसको बीच वाले पॉइंट के साथ जोड़ना है, चाहे ऊपर वाला 2 वे स्विच हो या नीचे वाला हो। जो भी 2 वे स्विच नजदीक में पड़ता है उस सप्लाई के, उसी के साथ जोड़ दीजिए। तो उसके साथ आ गया, यानी मेन सप्लाई इस बीच वाले टर्मिनल तक आ गई। अब आपको क्या करना है, ऊपर वाला जो 2 वे स्विच होगा और एक नीचे वाला 2 वे स्विच होगा, तो ऊपर वाले सिरों को, ऊपर वाले 2 वे स्विच के ऊपर वाले सिरों को नीचे वाले 2 वे स्विच के ऊपर वाले सिरे से कनेक्ट करना है। ये देख लीजिए इस प्रकार से करना है, यानी ऊपर वाला ऊपर वाले के साथ, और नीचे जो सबसे नीचे टर्मिनल होगा ऊपर वाले 2 वे स्विच का, उसको भी नीचे वाले 2 वे स्विच के सबसे नीचे वाले के साथ कनेक्ट करना है। यानी जो नीचे वाला 2 वे स्विच है इसके अंदर हमने तीनों कनेक्ट कर दिए बीच वाले के साथ। तो फेज को किया था जो मेन सप्लाई का फेज था, और ऊपर वाले को ऊपर वाले 2 वे स्विच के साथ, नीचे वाले टर्मिनल को नीचे वाले टर्मिनल के साथ कर दिया था ऊपर वाले 2 वे स्विच के साथ। अब बात आती है एक टर्मिनल बच गया जो ऊपर वाला 2 वे स्विच है उसका बीच वाला, तो उसको किसके साथ कनेक्ट करना है, उसको करना है हमेशा आपको ध्यान रखना है बल्ब के एक टर्मिनल से, बल्ब के साथ करना है। तो बल्ब को एक तो टर्मिनल मिल रहा है यहाँ से, समझे आगे होगा इतना। तो ये देखिए बीच वाले से मिल रहा है, और एक न्यूट्रल मिल रहा है डायरेक्ट, समझे आगे होगा आपको। यानी फेज तो हमने बीच वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट किया था, ये देखिए इस प्रकार से। तो अब इस स्थिति में क्या होगा, जैसे मान लो ये ऊपर की स्थिति में है, यानी हमने ऊपर कर रखा है, इसको ऊपर कर रखा है, इसका मतलब ये मुख्य सप्लाई है वो यहाँ से आएगी और इस वायर में से होती हुई यहाँ इस टर्मिनल तक आएगी। इस टर्मिनल तक आने के बाद जैसे मान लो ये ऊपर की स्थिति में है, बटन ऊपर वाला भी बंद है, तो इसका मतलब ये इसके अंदर से होते हुए इस बल्ब को मिलेगा फेज, और न्यूट्रल इसको डायरेक्ट मिल रहा है, समझा आगे होगा आप सबको। यानी बल्ब जल जाएगा। जैसे मान लो हम इस बटन को नीचे की ओर करेंगे, यानी नीचे की ओर कर दिया, तो ऊपर वाला ये सर्किट टूट जाएगा। ये सर्किट टूटने के बाद में क्या होगा, जो फेज है वो नीचे वाले के साथ जाकर यहाँ तक आएगा, यहाँ तक आने के बाद में आगे कनेक्ट नहीं हो पाएगा, इसका मतलब ये बल्ब ऑफ हो जाएगा। तो जैसे मान लो हमने नीचे वाले के साथ कनेक्ट कर दिया, अब हम ऊपर से इसको स्टार्ट करेंगे, तो ऊपर से हम इस बटन को नीचे की ओर करेंगे, तो नीचे से करने के बाद में तो यहाँ तक फेज आ रहा है, यहाँ तक फेज आने के बाद में क्या होगा, ये इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा, इसके साथ कनेक्ट होने से ये बल्ब जल जाएगा। समझे आगे होगा आप सबको आसानी से। चलिए एक बार बता देता हूँ एक बार फिर से, और ध्यान से देखना, आपकी बार आपको अच्छे से समझ में आ भी जाएगा। हाँ एक बार दोबारा से देख लीजिए दोस्तों। तो ये देखिए यहाँ पे इस प्रकार से कनेक्टेड है, ऊपर वाले के साथ है, नीचे वाला ऊपर वाले के साथ है। यानी इस स्थिति में क्या होगा, बल्ब जलेगा, क्योंकि ये देखिए यहाँ से फेज वायर आ रही है बीच वाले के साथ, बीच वाले से करंट इसके ऊपर वाले टर्मिनल के पास जाएगा, ऊपर वाले से होता हुआ किसके पास जाएगा,
यहाँ पे इस ऊपर वाले के साथ इस ऊपर वाले के पास आने के बाद ये किसके पास जाएगा, ये देखिए ऑफ की स्थिति में है, यानी ऑफ की स्थिति में होगा तो ऊपर वाले के साथ कनेक्ट होगा, ऊपर वाले से कनेक्ट होगा, इसका मतलब इसके अंदर से होता हुआ यहाँ इस बल्ब तक पहुंच रहा है, यानी यहाँ पे फेज आ गया, न्यूट्रल इसको डायरेक्ट मिल रहा है, बल्ब जलेगा। इस बटन को नीचे करने पर बल्ब ऑफ हो जाएगा। आगे वाला जाके हम नीचे करेंगे तो इसका मतलब बल्ब ऑन हो जाएगा, ऊपर करेंगे तो ऑफ हो जाएगा। समझे आगे आप सभी को स्टेयरकेस वायरिंग। ये होता है सिस्टम, ऊपर से भी ऑन कर सकते हैं, ऊपर से भी ऑफ कर सकते हैं, नीचे से भी ऑन कर सकते हैं और नीचे से भी ऑफ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपसे भी यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इसको लाइक और शेयर जरूर करना। आपके पास जितने व्हाट्सएप या टेलीग्राम ग्रुप है उन सभी में। अगर आपसे को कोई कमी लगी तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताना। धन्यवाद। आपसे का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम। आपका भरोसा हमारा साथ।